हिचकी या हिकअप्स इन 4 तरीकों से रोक सकते हैं। पहले नंबर पे घर में मौजूद दानेदार चीनी को आहिस्ता आहिस्ता निगल लें। इसके अलावा सांस को 10 सेकंड के लिए रोकें और फिर आहिस्ता आहिस्ता छोड़ें। घर में मौजूद इंतहाई खट्टी चीज़ जैसा कि नींबू या सिरके का इस्तेमाल करें। अगर ऊपर वाले 3 तरीकों से भी ये मसला हल ना हो तो दोनों नथनों और मुंह को मुकम्मल तौर पर बंद करें और पूरे ज़ोर से सांस बाहर निकालने की कोशिश करें। अगर हिचकी या हिकअप्स 48 घंटों से ज़्यादा बरकरार रहे तो फ़ौरन डॉक्टर से मशवरा करें और अपना आजमाया हुआ नुस्खा भी ज़रूर शेयर करें। शुक्रिया।